अरे भाई साहब, क्या? पहाड़ एंजॉय करने आए हैं। अच्छा, पहाड़ एंजॉय करने आए? हाँ। करिए, एंजॉय करिए। हाँ तो कर तो रहे। हाँ करिए करिए, एंजॉय करिए। वही तो मैं देख रहा हूँ, कैसे एंजॉय करेंगे, करिए। अरे बादल आ गए, देखो पहाड़ गायब हो गए। या हर तो 5 मिनट में मौसम चेंज हो रहा है, कितना अच्छा लग रहा है। तो बादल एंजॉय कर रहे हैं मतलब? नहीं नहीं, एंजॉय तो पहाड़ करने आए हैं, वो बादल आ जा रहे हैं बार बार। तो पहाड़ एंजॉय कर दिखाइए, तो कैसे एंजॉय करेंगे आप? आंखों से देख के कर रहे हैं। चलिए आंखों से देख के दिखाइए, कैसे आंख से देखेंगे आप? अरे कैसी बातें कर रहे हो आप? कैसे आप कैसी बातें कर रहे हैं भाई साहब? आप ही ने कहा कि हम पहाड़ देखने आए, और हमको देख के दिखाई कि पहाड़ कैसे देखते हैं। आंखों आप से। ही ने कहा ना देखने, आप मुकर रहे हैं। देखिए, आप ही ने कहा ना कि पहाड़ देखने आए हैं आंखों से, अब मुझे दिखाइए कि आंखों से आप कैसे नहीं, देखेंगे। फील फील देखो, बैठ के चलिए, अच्छा feel ठीक है, कर। फील करके बताइए कैसे फील करें। हाँ फील करके बताइए, पहाड़ कैसे फील आप करेंगे? देखो मेरे को, देखो हाँ। फील कर रहे हैं। आप तो, आप कुछ पता ही नहीं चल रहा है। नहीं नहीं ना, आप मजाक कर रहे हैं, आप मजाक कर रहे आप हैं। लोकल के हो ना ये के? हाँ मैं लोकल इसीलिए का हूँ। पहाड़ आपको पसंद नहीं है। नहीं नहीं, आप बताइए, आप बताइए, आप यहाँ क्या कर रहे हैं? पहाड़ यार, मैं यहाँ एसएससी का पेपर देने आया हूँ भाई। अच्छा, एसएससी का एग्जाम लगा था आपका? हाँ, हाँ। तो कहाँ सेंटर कहाँ गया है आपका इधर? केदारनाथ। अच्छा, केदारनाथ गया है। तो हाँ। पढ़ाई नहीं कर रहे हैं आप, पहाड़ देख रहे हैं, बताइए। भाई यार, क्या? हमको देखने दो, आराम से पहाड़ एंजॉय करने दो। हाँ तो एंजॉय करिए। 17 किलोमीटर पैदल चल के आया हूँ मैं ऊपर। हाँ ठीक है, तो हम कहाँ, अरे हम आपको कुछ कह ही नहीं रहे, हम तो आपसे बस पूछ रहे हैं कि आप पहाड़ एंजॉय करें, कैसे एंजॉय करते हैं। मुझे, मैं तो वही पूछ रहा हूँ सिर्फ। लोकल वालों की यही दिक्कत रहती है। भाई तुम लोग लखनऊ जाओ। अरे हम तो लखनऊ चले जाएंगे, आप यहाँ क्या कर रहे हैं भाई, ये बताइए ना। आप क्या कर रहे हैं यहाँ? भाई ये कुर्सी ना ऐसे हाथ में पकड़ो तो मेरे सर पे मार दो। अच्छा अच्छा, तो पहले बताना चाहिए था आपको। अबे